ये माना ज़िंदगी है 4 दिन की, बहुत होते हैं यारो 4 दिन भी। दोस्तों आपने अक्सर ये वाली शायरी तो सुनी ही होगी ना। तो ये लाइन है ना, लोग भूलते जा रहे हैं क्योंकि अपनी ज़िंदगी में इतनी व्यस्तता हो चुकी है कि लोग ना हंस पाते हैं, ना खुशी से घूम पाते हैं, ना अपने दोस्तों के साथ सेलिब्रेट कर पाते हैं। तो आज फ़िलहाल के लिए मैं तो अपने दोस्तों के साथ जा रहा हूँ कैंपिंग के लिए। मुझे पता है आप सबको भी यही लाइफ अच्छी लगती है, बट क्या करें यार, लाइफ इज़ नॉट सेम फॉर एवरीवन। लेकिन दोस्तों मैं तो बस यही कहूँगा कि यार कुछ वक्त निकालो, अपने दोस्तों के साथ जाओ, पहाड़ों पर घूमने, आउटिंग करो, ट्रैकिंग करो एंड कैंपिंग करो और इस ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाओ। तो चलो यार अपनी कहानी पर वापस आते हैं। हम निकल चुके हैं बचपन के यार, गांव के दोस्त, एक सफ़र पर जिसको आप लोग एंजॉय कीजिए। अरे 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 भाई भाई भाई, हाँ लगो। और आज हमारे साथ दोस्तों कौन है, देखो गुरुजी आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम। भाई हमारे ओल्ड व्यूअर्स हैं, वो जानते होंगे भाई मस्ती किंग गुरुजी को। क्यों फुल मस्ती मस्ती बॉय भी तो है। और दूसरे हैं मस्ती बॉय अंशुल। चले चलो फिर, गंदा मुंह क्यों बना दिया, क्या हो गया। तो चलो भाई दोस्तों निकलते हैं यहाँ से, चलो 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 लेट्स गो। तो एक चीज़ के लिए सॉरी यार, जल्दीबाजी में ना हेलमेट लाना भूल गया मैं। चलो कोई नहीं, निकलते हैं तो। लाओ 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 चौक दो भाई। देखो भाई किस तरीके से व्यवस्था की करके ला रखे हैं, देखो। गुरुजी की आउच हो गई तो बहुत ही बढ़िया। कैसे लगे लोग? बहुत बढ़िया भाई साहब, शानदार। ठंडा हो गया ना, भयंकर ठंडा हो गया। गुरुजी भी टोपी ला रखे हैं, मैं ही हूँ जो टोपी नहीं ला रखा हूँ। और फिलहाल यहाँ से व्यू देखो यार, वाह शाम का व्यू भाई, देखो मस्त है ना लोकेशन। नहीं हवा हवा तो नहीं चलेगी, रात की व्यवस्था है, कोई दिक्कत नहीं है, आग वाग सेकेंगे। हो चुके हैं गाइस। तो पेड़ की जड़ में लगाएंगे फिर कैंप। हाँ देखते हैं। काफ़ी लंबे टाइम के बाद ना हम गुरुजी को इनवाइट कर रहे थे कि आओ आओ करके, लेकिन ये आ नहीं रहे थे, है ना। तो फाइनली इनको टाइम मिल गया। क्या कहना चाहेंगे लंबे टाइम के बाद कैंपिंग आने में? एंजॉय करेंगे। खूब भाई, एकदम खुले दिल का आदमी है, एकदम मस्त, खूब रौनक ले रहता है। तो आज बढ़िया से यार इसके मन की हो गई, लंबे टाइम से पढ़ाई वढ़ाई कर रहा था। क्यों पढ़ाई नहीं, एंजॉय। बाकरा सब बही हो, लोकेशन बड़ी शीश है हो भाई। दोस्तों आजकल ना बहुत ज़्यादा ठंडा बढ़ने लग गया है और ऐसा हो गया कि भाई टोपी पहनने की नौबत आ रही है। अभी आज ये लोग पहन के ला रखे हैं, मेरे को लग रहा है कि नेक्स्ट टाइम से मेरे को भी पहननी पड़ेगी। आज हमारी है फर्स्ट प्री विंटर कैंपिंग। विंटर ऑलमोस्ट आ चुका है और हमारे यहाँ तो ना विंटर कब से माना जाता है पता है? एक त्यौहार होता है कथड़कुआ का, उस दिन से विंटर आ जाता है, जाड़ा आ जाता है कहते हैं। तो भाई फर्स्ट प्री विंटर कैंपिंग, और इस बार भाई विंटर में बहुत ठंडा होने वाला है, मुझे पता है। तो आज तो भाई हालत ख़राब होगी मुझे लग रहा है। ठीक है हाँ दोस्तों अपने आग की तैयारी कर रहे हैं इस तरह। भाई हवा भी चली हुई है, एक तो ठंडा भी हो रहा है। आग जरूरी है यार, क्यों माचिस अपने तो लगा छोटी छोटी माचिस देता हूँ। माचिस का अच्छा वाला फ्लेम बना
ले गुरु जी, इसको दे दे, तो फ्लेम गन दे दे। चलो भाई, उस तरफ आग लग जाती है और इस तरफ टेबल वेबल टेंट वेंट बढ़िया से मैं पूरा सेटअप कर लेता हूँ कैंपिंग का। गुरु जी बस अब एक ही चीज़ का दिक्कत है कि यार रामला की आवाज़ ना आए यार, क्योंकि रामला भी चलती है इन सीजन ना, तो बहुत ज़ोर ज़ोर से स्पीकर में आवाज़ आती है। अरे यार हंसुले, एक चीज़ तो भूल गया मैं भाई दोस्तों, हवा की आवाज़ सुन रहे हो? कितना भयंकर एकदम चीड़ का जंगल ना। अभी यहाँ आकर के एक चीज़ याद आ रही है कि भाई हम लोग एक चीज़ भूले हैं, वो है चावल। भाई अब खाएंगे क्या हो गई, देखते हैं, मार्केट जाना पड़ेगा हम में से किसी को। अब आग भी जल गई उस तरफ, देखो भाई हमारी आग भी अच्छे से जल चुकी है, अंशुल जी ने लगा ही डाली आग। क्या करें, जाएँ? जाना तो पड़ेगा, हम दो ही जाते हैं, फिर वो तो जान ही रहे हैं। वो कहा जाता है कलर एक गुरु इतना पोखरी नाइटी पड़ली। तो भाई दोस्तों, अभी हम लोग को जाना पड़ रहा है सामान लेने के लिए, क्योंकि भाई वही है, थोड़ा लेट हो गया। चावल बोल रखे थे, हम चावल लेने के लिए आ रखे हैं। और यहाँ पर भाई देखो क्या हो रहा है, यहाँ पर भाई गर्मा गर्म जलेबी। अंशु भाई ने बहुत बढ़िया जगह ठंडा हो रहा है यार, छाती में लग रहा है पूरा। तो चाय पीते हुए ही जाते हैं अब, क्योंकि वहाँ तो हम बना नहीं रहे हैं चाय, वही गर्मा गर्म जलेबी और चाय पीते हुए जाते हैं। क्यों भाई आओ, आप भी खा जाओ। अंशुल भाई आओ, तुम तो आए ही नहीं भाई है। अरे हमने तो बढ़िया गरम चाय पी ले, तेरी टोपी तबियत को नहीं हो, गरम जलेबी बनने अच्छी हो, ले डेहन ले ला रही हूँ, आयल खा ले भाई, मजा जलते के लिए। हमें तो मजा आ गया, क्यों गुरु, सारी ठंड भाग गई। काम करने देना भाई को, थोड़ा खाते रहेगा जलेबी तो। ये एक नहीं के हैंडल और समझ में ना आओ ना। अरे हैंडल उससे करने को क्या है, टोपी खोलते तो भयंकर ठंडा हो रहा है। चलो गुरुजी लो मेरी मदद करो, आओ इनको बैठो, चप्पलों में बैठ जा तू। तुम जैसे लफंगों को नहीं आएगी कला। डाले संजय गुरु हम होते हैं। खाली पेट की दुकान को, खाली पेट की दुकान मार गुरुजी के साथ। क्यों गुरुजी, दिक्कत है तो बता देना। कुछ दिक्कत है तो बता दे। ना गुरुजी यार, तुमसे क्या दिक्कत हो सकती है। चलो गुरु कॉम करना सीख यार कि इनके। आजा बाबू, अंदर ही आजा। ठीक हो रहा, ठीक हो रहा है। लाओ गुरुजी, धन्यवाद यार। बढ़िया से बढ़िया वाली चाट भी बनाते हैं यार, मुरमुरे होते ना बस पूरी बन जाती वो। थोड़ा उबाल बन। हाँ मुरमुरे लाने होंगे यार। भाई दोस्तों, वही अपना मिक्सचर वाला जो चाट है वो बना लेते हैं, क्योंकि थोड़ा टाइम पास हो जाएगा खाने के लिए। प्याज, टमाटर और 5-6 प्रकार के नमकीन है ये, और इस पे ना मुरमुरे जब डाल देते हैं तो भाई A1 गजब की चीज़ बन जाती है फिर तो।
खाली नहीं बोलता हूँ ना, विवाद हो जाएगा। विवाद नहीं करना है फिर ना बाबूलाल, समस्या क्यों नहीं है। समझ रहा हूँ गुरु जी आपकी बात यार। इतना कुछ शुरुआत है सिद्ध योग, ये बिना पूछा योग भाई हो, कैसा पूछने जरूरत ना। आज मीत गई हुई ना अलमोट जाना। अब दूर है, तुम घर पे कौन आ रहे हो? अरे तच्चे खोज जा ही ना तो अब कमल तो मीठा उससे पर्सनल कौन नहीं बहनी यार। चाट मसाला भी डाल देते हैं क्यों गुरु। अरे यार इस पे मतलब वैसे दोस्तों एक दिन ना प्रॉपर बनाऊंगा मैं इसको, जैसे पहले तक बनाता था मैं कैंपिंग में। यो तेरे हैंडल यो को नहीं हो यो वाला अलग से ना पे वो टेढ़ा है जाचना। एक मल्लिक और घ कर लो के किस ख्याल। चलो वाह, अब आएगा ना काम करने का मजा। के छिड़क रहा की छिड़क रहा था। चाट मसाला डाला है, मस्त ना। तो शुरू करते हैं मैरिनेशन की तैयारी। अब भाई मैरिनेशन तो थोड़ा सा बारबेक्यू थोड़ा ही करेंगे यार, क्योंकि भूख भी लगी है। ठीक है, सारी डाल देता हूँ। तो सबसे पहले तो भाई वही अपना जौहरी फ्राई मसाला डालेंगे इस पर, जो मैंने एक वीडियो पे आपको दिखाया था। तो डाल देते हैं इतना, मिर्ची बढ़ा देंगे। मैरिनेशन अच्छा होना चाहिए ना एकदम जल्दी। चलो भाई ये है जीरा पाउडर, ये भाई आपका गरम मसाला, ये जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल देंगे। हाँ? ये मैरिनेशन के लिए रख दिया है, और ये होगा भाई अपना बढ़िया से ग्रिल। इसको रखो साइड में। अब थोड़ी देर भाई बढ़िया मस्त करके गप्पे मारते हैं, बैठते हैं वहाँ पे भाई लोग के साथ में, है ना। आग जली हुई है ना यार। मतलब बड़ी बात मैं मूवी टाइम में बना लियो। अब वो मोबाइल जमाना है तो अब गुरु बज गए। यार आग ना, अब आग वो मत करना, के ना करना हो आग आग बड़ा ना मत मतलब है के ना रे वो बड़ी है रे। और तत्ती तक तू खा ले आवे। अपना चिकन हमने धो रखा था ना, इसको बाकी के बचे हुए मसाले पे डाल देंगे, और इसको भी इस पर मैरिनेट होने के लिए रख देंगे आधा 1 घंटा, जिससे कि जब चिकन हम लोग बनाएंगे ना तो बढ़िया जूसी जूसी सॉफ्ट बनेगा। इसके अंदर तक मसाले जाए रहेंगे। रेडी है ना, बस आग ना बढ़ूंगा, बस मस्त है। क्यों बेटा, एक टिक्की में ठीक है। हमको करना है दिसन दिया वाली बना दे हमको, दिसन दिया वाली दिसन हमको अंशु भाई। ये जानो कहीं ये भजन हर हफ्ते शनिवार कपड़े सूखे और अंशु और उसके पत्थर वाले कोयले, अगर हम यहाँ भारी होते हैं थोड़े से, अगर यहाँ जाए तो बस पूरी रात कट जाए आराम से। बटर भी लगाता हूँ तो वो बैठे ब्रूस ले लाडू ना पता है ब्रूस ना छुने यार घरे छे इस चीज इस दिनों ना लावे। बस रे दिन में तो बात तो बस है जैसे। अरे ये हल्का हल्का आँच बात नहीं आता, जल्दीबाजी वाला मामला ना चले। पता है लगभग ले जाना कौन कराया तो ले चाहिए हैं, तब तो सही छे यार। तो यार जल्दी लो यार, चाट मसाला खिंचा यार। दर्शक इंतजार में बैठे हैं ना। बिल्कुल बिल्कुल,
थोड़ा बटर डाल देंगे ऊपर से। गरम भाई। इवन टेस्ट है भाई। भैया हाँ कैसा हुआ अंशुल जी? बढ़िया। हाँ सबर का फल ना गुरुजी। मज़ा आ गया भाई, बढ़िया हो रखा है। बाकी स्वाद होलो। चल ठीक है भाई, आऊँगा आगे स्वाद होल नहीं यार। लेकिन हाँ अदरक लहसुन पेस्ट उस वाल रॉ वाल हूँ वो काम की रख रहा नमन नहीं हो रहा की रख रहा क्या रख रहा यार चूसा चूसा ओए माँ कसम चूसा नमन नहीं था पूछिए। कमर की बैंड बज गई भाई बैठे बैठे। आजकल यार कमर दर्द होगी यार अंशुल जी। इसके खिलचे फूल है जो रात की खिलची की ना, रात की रानी फूल, उसके पत्तों की काढ़ा बना के ना, काढ़ा बना के पीने से कमर दर्द एकदम ओके। घुटनों में हो जितना पीड़ घुटना में। एड़ी में हो जी। हाँ जोड़ वाला दर्द है, जोड़ वाला दर्द सब साथ। अरे ओवर महीना होने यार अनहेल्दी। हाँ ये बड़ी मिर्च। और इस तरफ ग्रेवी तैयार हो रही है अपनी। प्याज लहसुन, खड़ा लहसुन भी पड़ा है, हरी मिर्च वगैरह मस्त। और चिकन बनाएंगे एकदम ग्रेवी वाला। चावल अपने ऑलरेडी रेडी हैं भाई। तो पेस्ट ना जिन्ने हाँ है ना, जिंजर गार्लिक पेस्ट ये चलो लो, जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब भाई गुरुजी की वाली कमेंट कर दो यार, और क्या कर सकते हैं। क्यों गुरुजी बकरे होंगे गुरु यार। देखते हैं कि नहीं हमारी वीडियो? गुरुजी कौन तो बकरी आपकी होंगी वाली? यार। सिंगल गुरुजी ऐसी वाली बकरियां हैं यार दादो यार पीछे हैं। कागजी यहीं पे रखी है होगी। रामला की भी आवाज़ आ रही होगी दूर साइड ना, कहीं रामला भी चल रखी है भाई स्पीकर में, तो यहीं तक सुनाई दे रही है। बढ़िया। तो आदमी बटा तो कौन सा कितने हैं? बतूना बटर पड़ जाएगा भाई, साथ में थोड़ा सा ना सॉफ्ट हो जाएगा। गुरु कज्जो दूर कुछ को Spotify सब बता दे। अंशु लूडो खेलेगा यार? उसको खाना वाना दे देना यार फिर। चल तू हम तब तक हम खेलते हैं। अरे एक खुली होती है इसमें, पहली वाली। वो नहीं ओकेशन यार। फोन तो लगा ही रखे हैं। लगा फिर ले भाई। कितने है तू? खाना बनने दो बस। अरे यार मैं यहाँ फंस गया ना। बात बताते हैं इसी को लगाओ फिर क्या है। हाँ यार पीछे लगा दी इसने। एक बार यहाँ से निकल जाऊँ बस। वाह थैंक यू भाई। अरे है कर ये। बेटा अब गुरु तेरा क्या होगा? अब तू फंस गया यहाँ पे बढ़िया से। फंसने के लिए गेम खेलता है ना। 3 1 2 3। वैसे शुरुआत लूडो कुछ भी दिखा देता है ना, और लास्ट में एंडिंग बराबरी में लाता है इस ऑनलाइन वाले में। यार गुरुजी बस काटना मत भाई। देखना हाँ पक्का मेरी कटवाएगी। देख मैंने कहा था ना एक कटवाएगी करके। ये स्क्रिप्टेड गेम है यार। ये भाई इसको भी कटवा दिया। छी ये देख बराबर में लिखो अब ये गेम लगातार ही आई देखना। अरे यार ये गुरुजी की तो किस्मत ही चल गई। उसका एक स्क्रिप्टेड गेम से मजाक ना कुनी हैं। दिन करना ना बहन। अरे मैं ड्यू कटवा दिन बिन माता को गुरु खेलने में 4-5 चांस है भाई। दोस्तों गेम काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो गया। गुरु की 2 गोट चलेगी है, एक जाने वाली है और एक बची है, और मेरी 1 गोट जा रखी है।
अब मैं आपको ना इसका सीन दिखाता हूँ, देखो कौन जीतेगा आप खुद बताना, ठीक है। बहुत स्क्रिप्टेड गेम है लूडो, तो मजाक से हट के कह रहा हूँ। गेम सिचुएशन ये है भाई, 2 जा रखी है, एक तीसरी जा रही है, गुरु की यहाँ पहुँची है और मेरी 1 जा रखी है और बाकी घर में ही है, ठीक है। अब देखना यहाँ पर, देखना गेम मेरा साथ देगा, मैं इतना श्योर हूँ, क्योंकि स्क्रिप्टेड गेम है बहुत ज़्यादा। ये देखो, वेल डन अर्जुन, कहा था ना मैंने, यू विल डू इट। बहुत स्क्रिप्टेड गेम भाई। अरे मेरे छीने चांस है, देखिए देखो बराबर में लाल दिख चल तो देख सकते हो, एक बार आई कर सकती हूँ तेरी। अभी तो गेम बराबरी का होगा, नी भी कट सकती है, बच भी सकता है अभी। कट ली मेरी। अरे नहीं बच जाएगा तो आराम से। अरे यार हाँ हो सकता है, क्या पता, पता ही है। एक चक्का चाहिए तेरे को, तो नहीं छोड़ूंगा कह रहा था यार, एक छक्का चाहिए था। अच्छे बच गया तो अभी भी लेगा तू चांस। ओहो भाई मजा आ गया यार। गुरुजी क्या कहना चाहोगे इस मोमेंट? बहुत बढ़िया गेम खेला। चलो आगे बढ़ो। गुरुजी की तो भाई बैंड बज गई यार। 4 ना पंजी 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 निकाल लो। चलो देखते हैं भाई किसकी किस्मत है। ओ भाई मैं पोपे अटक गया। आप चाहिए आप छक्के नहीं चाहिए थे, तो आप देखते हैं भाई किसका गेम है। गुरुजी चल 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 चल। अरे अंकल आजा, जीत गया भाई। मैंने बोला था ना एकदम पूरा बहुत तगड़ा गेम हुआ यार, स्क्रिप्टेड गेम है करके। स्क्रिप्टेड गेम है ये। मुझे पता था भाई, मेरी सारी कोड बंद थी, लेकिन मैं जीत जाऊंगा करके मुझे पता था। अंशुल जी एक हाथ पीस तो निकालो यार, बनना तो भाई इस पे पड़ चुका है जौहरी। अब देखते हैं जौहरी क्या इसका बदल पाता है। चांद सब दे दो भाई। अरे गजब, अभी भी भुटक रहा है यार ना। तुम उसमें प्लेट में खाओगे? दे दो यार। लेग पीस डाल दूंगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। तुम लेग पीस ही खाना यार। प्याज ना होने, कच्चे प्याज छने यार। चलो बढ़िया। ले लेग पीस तो तुम्हारी लेग पीस लो यार, लो। लहसुन अंशुल जी के लिए एक लहसुन भी डाल देते हैं, ठीक है। सॉरी, नहीं वो तेल वाला क्या होता है, रोगन। रोगन भी डाल रहा हूँ तुम्हारे में, ठीक है। थोड़ा सा रोगन से टेस्ट आएगा। तेरे प्यार में बढ़िया चिकन मसाला। अरे चलो भाई दोस्तों, बाकी गुरुजी इसी में खा लेंगे क्या था? कम कितने फिर ले लीजिए लगे तब तुम्हारे लिए छोड़ किया। हाँ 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 ले आराम। बढ़िया हल्की है खुशबू। जल गया ना थोड़ा सा, लेकिन बड़ा अच्छा रखा है। बहुत सॉलिड बना है भाई। दोस्तों होने को तो अच्छा रखा है, वो थोड़ा सा ना जल गया है तो उसकी स्मेल आ रही है, बाकी मज़ा रखा है एकदम। क्यों? बहुत बढ़िया। काजू जैसा लहसुन मल काजू जैसे तो गुरुजी को लहसुन काजू जैसा लग रहा है। पका है ना यार अच्छा। ये तो इसकी कलाकारी है फिर। बिहारी स्टाइल को पकड़ चाहिए गुरु। तो भाई दोस्तों फिलहाल के लिए खाना पीना हो चुका है। तो दोस्तों खाना पीना हो चुका है और बहुत ज़्यादा मज़ा आ गया। अब भाई वही है ना यार कि ज़्यादा शूट इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि क्लोज साथ वाले होते तो आपको पता ही है, कुछ ढांटली ज़्यादा ही होती है करके।
खासकर अंशुल जी की जुबान काफ़ी चलती है। नहीं यार आज तो बंद है मेरी जुबान। ना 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 नहीं भाई जी। हाँ थोड़े से आज इसकी जुबान थोड़ी सी बंद थी कह सकते हैं, क्योंकि वरना यार आप सुन नहीं पाते भाई, ऐसी बातें करता है ये, क्या करें क्यों। मुझे की सही बात है ये। बुरी सही बात है क्या, बता दो। पता नहीं यार, हम तो कभी कभी आते हैं। कभी कभी कहाँ आते हो यार। तुम आते ही कहाँ हो, कभी कभी तो तुम छोड़ो। बुलाया है तुम्हें जिद कर। हाँ ज़बरदस्ती बुलाया है। सोते हैं, गुड नाइट हो गया दोस्तों, और मिलते हैं आपको मॉर्निंग पे, ठीक है। बर्तन वर्तन कुछ हुई नहीं, कल सुबह ही होगा, अब जो होगा यार। क्यों जी गुरु जी मोबाइल साइड में आके नहीं दिक्कत हो रही है। बहुत बेकार हुए माँ कसम। खाली वो पैसा मैंने देखी ना थोड़ा लेट उठते हैं ना ये। अभी तो अंधेरा ही है यार। गुड मॉर्निंग भाई। कैसी आई नींद गुरुजी? बहुत बढ़िया है, मजा आया? प्यारी आई नींद? बहुत बढ़िया। तुम कमर में दर्द नहीं हुई? ना ना। घर जाने की दौड़ लगाने की हो रखी है। और देखो भाई बाइक चमका दी है यार, मेरी भी साफ कर दे यार भाई। तो सुबह सुबह उठते उठते ही जो है कि यहाँ से जाने की तैयारी हो रही है, और कमर की बैंड बजी है भाई सुबह। एक तो स्लीपिंग बैग रात भर ओढ़ा नहीं है, पता चल रहा है कि अंशुल जी ने एकदम पूरा खींच के रखा था। क्यों? अरे पुराने स्टाइल में मट्टल ले आ रही हूँ। तो चलो भाई दोस्तों, अभी फिलहाल अपनी बढ़िया से पैकिंग हो गई। कैसा लगा भाई लोगों, कैसा रहा? बहुत बढ़िया, मस्त रहा भाई दोस्तों कैंपिंग, है ना। और बाकी का पूरी पैकिंग हो चुकी है। जगह भी देखो एकदम हमने नीट एंड क्लीन छोड़ के गए हैं, जैसी थी वैसी की वैसी है भाई, है ना। सब कूड़ा वूड़ा उठा लिया है। तो चलो फिर इस वीडियो को भी यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। और सुबह सुबह 7 बज रखा है भाई, घर चले आएंगे तो 7:30 ना ऐसे लगभग। तो भाई पूरा दिन अच्छा चले आएगा टाइम से। मिलते हैं आपको नई वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। भाई का मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, टिल देन बाय बाय। जय हिंद, वंदे मातरम। बोले वंदे मातरम बोलने में पैसे